शारदा बर्फ़ में लथपथ हुआ पड़ा था एंड इट वॉज फ्रीजिंग कोल्ड, बट नज़ारे बाद में सबसे पहले नाश्ता मंगवाया। नाश्ता आ गया। यह किस्म की ठंड में जितना मज़ा गरम गरम पराठे और अंडों के साथ नाश्ता करने का आता है, इतना तो ग्लोरिया जीन्स में बैठकर किसी बच्ची के साथ उसी के हाथ से खाते हुए भी नहीं आता। कल रात से स्नोफॉल स्टार्ट है यहाँ पे शारदा में। शारदा से आगे केल और ताओबट दो आते हैं, लेकिन वो तो रोड बिल्कुल है ही नहीं ना आगे। सो दिस इज़ द लास्ट पॉइंट इन विंटर इन नीलम वैली। और अभी भी स्नोफॉल यहाँ पे कॉन्टीन्यूसली लगी हुई है। मैं आपको दिखाऊँ तो बहुत प्यारा लग रहा है। Cloaked in white, Sharda was looking just like a Christian bride, और Christian bride से थोड़ा रोमांस तो बनता था। अगले 2 दिन लगातार स्नोफॉल की फोरकास्ट थी। शारदा से वापसी का रास्ता किसी भी वक्त चौक हो सकता था, और सरोज की प्रिंसेस किरण में अकेली खड़ी थी। वापसी का दिल तो नहीं था, लेकिन जाना ज़रूरी था। जीप का ड्राइवर जीप स्टार्ट करके उसके आगे पीछे ऐसे चक्कर लगा रहा था जैसे किसी बहुत बड़े मिशन के लिए रेडी हो रहा हो। हमने भी जल्दी से बैग शैग पैक करके जीप में लोड किए। स्नोफॉल तेज होती जा रही थी और रास्ता थोड़ा सा खतरनाक था। रुककर आखिरी दफ़ा क्रिश्चियन ब्राइड के जलवे देखे और किरण वापसी के लिए निकल पड़े। रोड ब्लॉक हो गया है, वो बेलचे से खोल लेंगे रास्ता। बर्फ़ हटाने गए हैं। बहुत अच्छा मौसम है, स्नोफॉल हो रही है। आप थोड़ा सा व्यू दिखाएं बाहर का। तू ये जिप खोलना तो व्यू आ जाएगा तेरे पीछे वाला। ये देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ जन्नत का नज़ारा। जन्नत के नज़ारे दिखाने के जोश में जुनैद ने इतने ज़ोर से जिप खींची कि जिप टूट के उसके हाथ में ही आ गई। का नज़ारा ठंड की वजह से हंसी भी हिचकी की तरह निकल रही थी। ठंड बहुत है, इसलिए हम कंजस्टेड होकर बैठे हैं सब। और हमारे एक बहुत अच्छे भाई हैं सरोज भाई, उनका दांत भी टूट गया। वो हम जाके ऑपरेशन करना पड़ेगा ना। वो सर्दी से अक्सर वो पान खाते हैं ना, वो टूट गया। जीप्स के ड्राइवर्स बहुत स्किलफुल थे, ब्लॉकेजेस के बावजूद भी आहिस्ता आहिस्ता निकल ही आए।
दौड़ते हुए 3 घंटों में पहुंचे थे। आज वापसी पर शारदा से किरण 5 घंटे लगे। किरण में प्रिंसेस चादर के नीचे हमारा इंतजार कर रही थी। शाम होने में चंद घंटे थे, सो हम प्रिंसेस पर किरण से दवारियां तक छोटा सा राउंड मारने के लिए निकल गए। दवारियां पहुंचकर खाने का प्रोग्राम बनाया, उसी होटल में जहां कल भी रुके थे। नॉर्दर्न एरियाज में नीलम हैज़ द लीस्ट डेवलप्ड इंफ्रास्ट्रक्चर। नो लेविश रेस्टोरेंट्स और होटल्स, नो फास्ट और फॉरेन फूड। होटल्स और रेस्टोरेंट क्या, यहाँ रोड्स भी नहीं है। लेकिन अच्छा है जो रोड्स नहीं है, नहीं तो जैसे हम लोगों ने नारायण के दरिया कन्हार को पिंडी के नाला लेक की तरह गंदा कर दिया है, नीलम रिवर का भी वही हाल करते। नीलम के लोग बहुत ही मेहमान नवाज हैं। आप नीलम में कहीं पे भी होते हो, यू ऑलवेज फील एट होम। और इनकी कढ़ाई और रोटी टेस्ट में किसी भी कढ़ाई को कम्पीट कर सकती है। खाना बनते और खाने में अंधेरा हो गया। रात में नीलम में ड्राइव करना एडवाइजेबल नहीं है, और इस मौसम में तो बिल्कुल भी नहीं। लेकिन किरण वापस जाना ज़रूरी था, क्योंकि यहाँ दवारिया में स्टे के लिए कोई होटल ऑपरेशनल नहीं था। चढ़ाऊं पर गाड़ी? कमरे का क्या कहता है? गाड़ी ऊपर ही ले आते ना, मोड़ूं? आगे से किरण पहुंचकर होटल में चेक इन मारा। यहाँ बाहर के सीन्स कुछ ऐसे थे।